किस चीज़ पे भैया? आपका ही हो रहा है काम। ये बिल्डिंग पे जो कलर करते हैं वो वाला कलर है। देखो कपड़ा मार सकते हैं इस पर, एडिशनल कुछ ही नहीं कर सकते, वो कलर फेड हो जाएगा इसमें। पेट्रोल नहीं, कलर फेड हो जाएगा, कलर फेड हो जाएगा, पेट्रोल से कलर फेड हो जाएगा। या तो उतरेगा तो नहीं है इससे तो। या तो आप एक काम करो, जैसे शाम को गीला कपड़ा करके लगा दो थोड़ा, जब छूट जाएगा वैसे नहीं छूटेगा। आप नहीं हो। मेरे पास फिर टाइम लगेगा, ऐसे नहीं हटेगा ये। कितना टाइम लगेगा? देखो पूरे पे हो रहा है ये, ऐसे नहीं है ये पे। वही टाइम लगेगा इसमें। या तो कल लेके आओ, तो अभी तो लड़का भी गया हुआ है, कल लेके आओ। ये तो ये देखो पूरे पे हो रहा है। वही है। वैसे नहीं हटेगा ये कल नहीं यार, गाड़ी पे कहाँ से आया? गाड़ी पकड़ के रख। भैया, वो वाली बात से नहीं, वो नहीं पाया। कपड़े से क्या करेगा? अरे दादा, स्टैंड टूट जाएगा, क्या करना है? क्या हो गया? लो क्लच, क्लच की सेटिंग कर लो। क्या करना है? ठीक है, ऐसे ही करा था मैंने। सर्विस होगी गाड़ी की। ठीक है, कर देंगे। ब्रेक्स वगैरह सब डालेंगे, चैन स्प्रे वगैरह सब ठीक है, कर दो। क्या करता है भाई? ब्रेक 100, गेयर ऑयल 550, गेयर ऑयल 600, नया डाल दो। गेयर ऑयल वगैरह मोटा मोटा खर्चा मान तो देख लेंगे, 1000 रुपये के आसपास मान के चलो। कर दे, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, रहने दो, ये तो छेड़े में तो पड़ी है ना। अब तो कर लो ना सेट। टाइमिंग वो तो टॉप पे आ जाएगा, वो तो घुमा के देख लो, कोई लो घुमा। एक बार और घुमा के। और वापस तो आएगा नहीं। कोई बात नहीं। धीमे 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 धीमे, बस छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। क्लच प्लेट पर टाइमिंग का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अरे तेरी भगवान, क्या हुआ रे लौंडे, तुम क्या कर रहे हो तुम? हाँ? ऊपर रहेगा, सही देख ले तेरे साथ। मत बोलना, अभी बता दे रहा हूँ। इधर देख, पूरा सही कर गया ना। तेरे पास बैठ क्या था? अरे